राहुल के मामा ने उसे एक तोता गिफ्ट किया जो बोल सकता था। राहुल ने दोस्तों से कहा, मेरा तोता बहुत समझदार है। तोता बोला, समझदार? कल तुमने मम्मी से झूठ बोला था कि होमवर्क कर लिया। दोस्त हंसने लगे और राहुल शर्मिंदा हो गया। अगले दिन राहुल ने कहा, आज चुप रहना वरना खाना नहीं मिलेगा। तोता बोला, क्या मम्मी को ये बताऊं कि तुमने पैसे स्नैक्स पर खर्च किए? राहुल परेशान हो गया। राहुल ने उसे चॉकलेट दी। तोता बोला, मुझे चॉकलेट नहीं, मिर्ची चाहिए। फिर तोता मम्मी के पास जाकर बोला, राहुल ने मेरी मिर्ची छीन ली। मम्मी हंस पड़ी और राहुल समझ गया कि सच बोलने में ही भलाई है।